हाय गाइस, वेलकम टू द चैनल। क्या हाल है सबके? तो मज़े कर रहे हो? सही है, सब बढ़िया। क्या हाल है सबके? तो आज मैं करने वाला हूँ रेड रूस्टर्स का एग्जॉस्ट। तो इस एग्जॉस्ट की आवाज़ इतनी ज़बरदस्त है ना यार, कॉन्टिनेंटल जीटी के लिए वन ऑफ द लाउडेस्ट एग्जॉस्ट है ये, और इतना अमेजिंग है कि भाई इसका बात नहीं है भाई, इसकी तोड़ नहीं है भाई। तो जिसने भी ये लगवा रखा है तो यार मैं उसको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें पटाखे कैसे निकलते हैं। अब ये वाली जो है ना, इसमें पटाखे छूटते हैं बहुत मस्त मस्त, ठीक है। तो वो हम आज करेंगे, ठीक है। देखते हैं कैसे निकलते हैं और मैं आपको सिखाऊंगा आज इसमें से कैसे पटाखे निकलते हैं। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं जल्दी से। और ये वाले एग्जॉस्ट जो है ना, ये गर्म होते हैं, पर AEW की जो इंसुलेशन है वो बहुत बेटर है इससे कंपेयर टू दिस। AEW गर्म नहीं होते, ठीक है। और ये वाले बाहर से मतलब यहाँ से भी सब जगह से गर्म हो जाते हैं। छू के नहीं दिखाऊंगा ऑब्वियसली, ठीक है। पर AEW के एग्जॉस्ट गर्म नहीं होते इधर से। तो ये एक चीज़ है जो ध्यान में रखनी चाहिए तुम्हें, ओके। तो मैक्स पेस की ये बाइक है, ये लिखा नाम, और दूसरी साइड इसके चैनल का नाम भी लिखा हुआ है, मैक्स पेस ही है ऐसा, ठीक है। इंस्टा पे भी फॉलो कर लेना, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लेना भाई को। 10K सब्सक्राइबर्स हैं वैसे उसके। तो यार इसकी बाइक में से बहुत अच्छे पटाखे निकलते हैं। तो आज हम बात करेंगे वो पटाखे निकलते कैसे हैं और कितने इतने अमेजिंग कैसे निकलते हैं यार। तो ठीक है, मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो पहले, उसके बाद इसमें पूरी वीडियो में मैं कुछ बोलूँगा नहीं, ठीक है। तो पहले ऑन कर लेते हैं बाइक को। वेट, न्यूट्रल लेना, 1 मिनट। हाँ, न्यूट्रल हो गई, ओके। तो ये इसकी आइडल साउंड है, ठीक है। और आइडल साउंड में कुछ भी नहीं है, ओके। ये स्टार्ट रेविंग इट भाई। रेविंग जब करते हैं यार, इस बाइक की साउंड बहुत अच्छी है इस एग्जॉस्ट की वजह से। ये देख रहे हो पटाखे। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। और अब इसके बाद मैं इस वीडियो में कुछ भी नहीं बोलूँगा, बस एग्जॉस्ट के मज़े लेना, पटाखों के मज़े लेना। एक चीज़ बताता हूँ, और जैसे मतलब रेस देते हैं ना, हल्का सा ऐसे करना है थ्रॉटल पे, ठीक है। हल्का सा मतलब ऐसे रेस दी, एक गियर डाउन किया और बस ऐसे हल्की सी रेस देनी, बहुत हल्की सी। तो तुम्हारे भी पटाखे आने लगेंगे। मतलब जहाँ तक है, अगर तुम्हारी बाइक की ट्यूनिंग सही है तो आने लगेंगे। इस वाली बाइक में से ऐसे ही आने लगे थे, ओके। तो ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं वीडियो।
आपने अपनी GT 650 में रेड रोस्टर का एग्जॉस्ट लगाया, तो मैं सिखा दिया आपको पटाखे कैसे निकालने हैं इसमें से। तो और अगर एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, अगर मंगा रहे हो ना तो यार इसके साथ आते हैं ना बोल्ट, वो अच्छे नहीं है, तो उनकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं है, वो टूट टाट जाते हैं। एक बार तो लगाते लगाते नहीं टूट गया था, तो आदि ने उसकी वीडियो बना रखी है, तो वो भी मैं आपको दिखा दूँगा, उसका लिंक डाल दूँगा, या फिर देख लेना सर्च करके, तो सबसे ऊपर वही आएगी, ठीक है। तो ये शायद देखी ही होगी आपने, क्योंकि सबसे ऊपर वही आती है, तो ठीक है। तो बाकी और कुछ खास नहीं है, तो मैंने बता दिया पटाखे कैसे निकालना है। डाउन शिफ्ट करके हल्की सी वापस भेज देनी है, जैसे होता है ना ब्रीज ऑन थ्रॉटल, ऐसी वाली, ये बस ये बहुत हल्की सी डाउन शिफ्ट और पट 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 पट। तो ठीक है गाइस, अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, इससे बहुत हेल्प होती है, ठीक है। एंड I'll keep making such good videos for you guys, and yeah,